दोस्तों आज का ये जो वीडियो है ना ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैं इस वीडियो को ना काफ़ी टाइम से बनाने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन प्रॉपरली बन नहीं पा रहा है। कई बार मैं अटक जाता हूँ, कई बार कैमरा बंद हो जाता है, बहुत सारी दिक्कतें हो रही है। इस वीडियो को आप मानोगे नहीं, मैं 2 महीने से शूट करने की कोशिश कर रहा हूँ। 2 महीने से 3 महीने से नवंबर महीने से मैं इसको बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखते हैं इस बार कामयाब होते हैं कि नहीं। मैंने ये वीडियो आपको समझाना, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को पूरा देखना और अच्छे से समझने की कोशिश करना। ये जो चीज़ें हैं ना, अगर आप मिस कर गए या आपने नहीं की तो आप बाद में परेशान होंगे। ठीक है, होता क्या है कि पहले मैं बता देता हूँ कि इस वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं। कुछ सेटिंग है बायोस में जो हमें देखने चाहिए कि वो सही है क्या नहीं, और अगर सही नहीं है तो उसे सही करने चाहिए। ये जो स्टेज है वो कौन सा स्टेज है कि हमने फिजिकल लेवल पे कंप्यूटर बिल्ड कर दिया, असेंबल कर दिया, उसके बाद की कहानी है। लेकिन नॉर्मली होता क्या है ना कि हम नया कंप्यूटर बनाते हैं, असेंबल करते हैं, या कंप्यूटर खरीद के लाते हैं या लैपटॉप खरीद के लाते हैं, ये सब जगह अप्लाई होता है। तो उस वक्त हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं और नॉर्मली मेजॉरिटी यूज़र क्या करते हैं कि सीधा ही उस पर फ्रेश इंस्टॉलेशन स्टार्ट करेंगे विंडोज़ का। उसके बाद उनके जो सॉफ्टवेयर जिस पर्पज़ के लिए उन्होंने लिया होता है ना वो इंस्टॉल करेंगे, गेम इंस्टॉल करेंगे, गेमिंग करने लगेंगे, मेरे जैसा होगा तो वीडियो एडिटिंग करने लगेगा, या जो भी उनका काम है ना वो शुरू कर देते हैं। लेकिन ये चीज़ें अगर उस टाइम पे ना की जाए, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का इंस्टॉलेशन से पहले और सिस्टम बनाने के बाद, ये बीच का स्टेज है, ये अगर ना किया जाए तो इन दी एंड तो करना ही है। बाद में चल के प्रॉब्लम आएंगे, आप फंसोगे और उसके बाद करना पड़े, परेशानी हो, तो करना तो है ही, तो अभी से ही कर लो। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पूरा वीडियो देखना। देखिए, जैसे मैंने कहा, नया सिस्टम बनाते हैं ना तो हम सीधा उस हड़बड़ी में होते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया, सारे गेम इंस्टॉल किए या सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया, अपना काम शुरू कर दिया। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि थोड़ा सा आप रुक जाओ, थोड़ा सा समझ जाओ, और उसके बाद ये चीज़ें जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ना उसको प्रॉपरली 1 बाय 1 सारी चीज़ें चेक करो, हर एक चीज़ को डिटेल में चेक करो, ताकि फिर बाद में ना करना पड़े। क्योंकि ये चीज़ है वो एक ही बार करनी पड़ती है, ये रोज़ रोज़ नहीं करना। एक बार सही से कर दिया, उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया, उसके बाद आपका काम करने लगो, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर ना करो तो फिर बाद में जाके परेशानी होगी और पूरा काम ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले मैं ये थोड़ा सा समझा देना चाहता हूँ जिनको अभी भी नहीं समझ में आया, कि ये हम उस पर्टिकुलर स्टेज की बात कर रहे हैं जहाँ पे आपने नया कंप्यूटर खरीद के लाए हो, नया लैपटॉप खरीद के लाए हो, या कंप्यूटर आपने असेंबल किया है, पूरा बिल्ड किया है, उसके बाद की जस्ट उसके नेक्स्ट कहानी है। ठीक है, तो उसके बाद सबसे पहले, जैसे मैंने कहा, सीधा ऑपरेटिंग सिस्टम का सेटअप मत स्टार्ट करो। सबसे पहले जाओ आप बायोस में। बायोस में जाके सबसे पहले आपने चेक करना है कि आपका जो सारे हार्डवेयर है ना वो प्रॉपरली कनेक्टेड है। ठीक है, नेटिव, जिन हार्डवेयर का नेटिव सपोर्ट चाहिए होता है ना, जिन कंप्यूटर को, जिन हार्डवेयर को मिला के पूरा एक कंप्यूटर सिस्टम बनता है ना, उनका सपोर्ट तो चाहिए ही। अगर उसमें से कुछ भी वहाँ पे नहीं है, डिटेक्ट नहीं होता है, तो आपको चेक करना है कि क्या इशू है। जैसे मैं बात करूँ हार्ड ड्राइव की और SSD की, तो आपको पता होगा कि हार्ड ड्राइव में और SSD में 2 कनेक्टर हम वहाँ पर लगाते हैं, डेटा के लिए और एक पावर के लिए। तो वो दोनों लगा भी रखे होंगे ना, तो भी उनकी जो प्रॉपर पिन होती है वो अगर एक दूसरे से सही से टच नहीं करेगी तो लगाने के बावजूद भी वो ड्राइव वहाँ पर डिटेक्ट नहीं होगी बायोस में। ठीक है, और बायोस में डिटेक्ट नहीं हो रही है, दैट मीन्स कंप्यूटर में वो कनेक्ट नहीं हुई है सही से। ठीक है, और नहीं हुई है तो फिर आगे, जैसे मैंने कहा, ऑपरेटिंग सिस्टम का सेटअप स्टार्ट करोगे तो ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ इंस्टॉल करोगे? हार्ड ड्राइव या SSD डिटेक्ट होनी चाहिए, उस पर ही हम करेंगे ना। तो जैसे मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था, जब ऑपरेटिंग सिस्टम के इंस्टॉलेशन के दौरान वो ड्राइव डिटेक्ट नहीं होती तो उसके वो ड्राइवर, रेड का ड्राइवर या NVMe ड्राइवर आपको उसी वक्त इंस्टॉल करना पड़ेगा। लेकिन ये तो उससे भी पहले की बात है कि सिस्टम में फिजिकली डिटेक्ट ही नहीं हो रही है। तो ऐसा होता है कि लगाने के बाद भी वो कनेक्टर लगा रखे हैं लेकिन सही से वो कनेक्शन नहीं बने होते ना, तो उसकी वजह से भी ऐसा होता है। ठीक है, तो आपको वो निकाल के दोबारा लगाना है, या कई बार होता है वो जो कनेक्टर्स होते हैं ना, बिल्कुल नया होगा तब तो इशू नहीं होगा, लेकिन पुराने में होता है तो उस पर कई बार वो जंग लग चुका होता है या कुछ ना कुछ सही से कनेक्शन नहीं बनता उनके बीच में। ठीक है, तो वो आपको थोड़ा साफ करके लगाना पड़ेगा कनेक्टर, ताकि सही से बन जाए। ये चीज़ रैम के साथ भी होती है, रैम के साथ तो बहुत बार होता है, क्योंकि रैम में ना अगर आप देखोगे तो 188 से लेकर 240 पिन तक, आज की अगर मैं DDR3 DDR4 की बात करूँ ना, 240 पिन होती है किसी भी रैम स्टिक में। तो उसे आप इंसर्ट करोगे ना, तो उसमें से एक भी पिन अगर सही से कनेक्ट नहीं होगी तो रैम वहां पे डिटेक्ट नहीं होती है। और ये पर्टिकुलर चीज़ कब होती है पता है? जब हमने एक मॉड्यूल है, एक लगा रखा है और वो डिटेक्ट नहीं हो रहा है ना, तो कंप्यूटर स्टार्ट ही नहीं होगा, बायोस में जा ही नहीं पाओगे आप। लेकिन आपने पूरी रैम किट लगाई है, 2 3 4 मॉड्यूल लगाए हैं ना, तो क्या होगा कि उसमें से एक भी लगा रखा हो, एक डिटेक्ट हो रहा है, कंप्यूटर को एक मिल गया ना तो कंप्यूटर स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि 8 GB की एक मिल गई, लेकिन दूसरी जो बाकी की है वो नहीं डिटेक्ट होती है। तो सही से उसको भी लगाना, कहा जाता है कि जब आप रैम इंसर्ट करो ना, थोड़ा पुश करना पड़ता है सही से, ताकि वो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन बन जाए फीमेल पोर्ट के साथ। अगर नहीं होगा तो जैसे मैंने कहा, मेरे साथ ये पर्सनली हो चुका है, तो एक ही डिटेक्ट हो रही थी, दूसरी नहीं हो रही थी, और ये भी काफ़ी टाइम बाद मुझे पता चला, जब काम
काम करने में दिक्कत आनी शुरू हो गई ना, तो मतलब ये तो पहले नहीं हुआ था, मतलब कंप्यूटर रनिंग था तभी हुआ कि 16 गीगाबाइट में 8 गीगाबाइट ही डिटेक्ट हो रही थी, तो जो दूसरा स्लॉट था वो डिटेक्ट हो ही नहीं रहा था, जबकि वहाँ पे लगा रखा था। तो फिर मैंने दोनों को निकाला और दोनों को सही से इंसर्ट करा, प्रॉपर चैनल में भी वो देखना, तब वहाँ पे डिटेक्ट होने चाहिए, ठीक है। तो ये जितने भी नेटिव हार्डवेयर है ना, इन शॉर्ट में ये कहना चाहता हूँ, आपको बायोस में जाके चेक करना है कि जो आपकी हार्ड ड्राइव है या जो रैम स्लॉट जितने लगाए हैं वो, फिर CPU तो डेफिनेटली होगा ही, वरना उसके बिना तो स्टार्ट नहीं होगा। फिर जो ऑन बोर्ड GPU होता है, कई बार क्या होता है ना सिस्टम में लोग GPU कनेक्ट करते हैं, डेडिकेटेड GPU, लेकिन उसके बावजूद भी डिस्प्ले को कनेक्ट करते हैं जो मदरबोर्ड के पोर्ट होते हैं ना ऑन बोर्ड GPU उसके साथ, तो उनको नहीं पता होता, मतलब उनको लगता है कि डिस्प्ले मिल गया तो GPU डिटेक्ट हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। वो जब आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करोगे और ड्राइवर इंस्टॉल करने की बात आएगी या उस डिस्प्ले को आप वहाँ पे कनेक्ट करोगे ना, तब आपको पता चलेगा कि ग्राफिक्स कार्ड डिटेक्ट नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये तो बात की बात है, लेकिन इन शॉर्ट इतना कहना चाहता हूँ, इस पहले स्टेप में आपको इतना चेक करना है कि बायोस में जाके जितने भी हार्डवेयर हैं उन सबको प्रॉपरली आपको चेक करना है, ठीक है। उसके बाद दूसरा स्टेप, आप जाइए CPU पे। CPU पे जाके आपको सबसे पहले चेक करना है, और ये बिल्कुल रियल लाइफ, ये जितनी भी बातें मैं बता रहा हूँ ना, ये मेरे साथ या मेरे किसी दोस्त के साथ या किसी जानने वाले के साथ हो चुका है कि कई बार बहुत सारे बायोस में क्या होता है कि बाय डिफ़ॉल्ट 2 कोर या 4 कोर ही एक्टिवेटर होती है और बाकी की जितनी भी होती है ना वो डीएक्टिवेटेड होती है। बायोस में ऐसे सेटिंग होते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। तो जैसे आपने तो 8 कोर वाला CPU लगाया या 16 कोर वाला CPU लगाया या जितने भी कोर वाला CPU लगाया, लेकिन उसमें से 2 या 4 ही एक्टिवेटेड होती है, मतलब इनेबल्ड होती है, बाकी की सारी डिसेबल्ड होती है, और ये यूजर को पता भी नहीं होता है। मेरे एक दोस्त के साथ ये रियल में हो चुका है कि 4 साल तक वो बंदा 4 कोर में से 2 ही कोर यूज कर रहा था। एक दिन मैं उसके घर पे विजिट किया और मेरी क्यूरियोसिटी है कि मैं देखता रहता हूँ कि उसके कंप्यूटर कैसा है, क्या लगा है, तो मैंने ऐसे ही चेक किया, और ऐसे ही जब बायोस में गया तब मुझे पता चला कि उसकी 2 ही कोर एक्टिवेटेड थी, मतलब बंदा 4 साल से i7 प्रोसेसर को i3 की तरह यूज़ कर रहा था, ठीक है। और मतलब जब मैंने उसे पूछा तो उसने बोला कि नहीं भाई मैंने तो कभी देखा ही नहीं, मतलब उसे पता हो, मैंने बोला तुझे पता है ऐसा बायोस जैसा कुछ होता है? कह रहा हाँ पता तो है लेकिन कभी खोला नहीं। तो सोच लो ये कितनी बड़ी चीज़ है, ठीक है। तो ये चेक करना है कि जितनी भी वहाँ पे कोर है वो सारी की सारी इनेबल्ड है। मेजोरिटी अभी के जो मॉडर्न बायोस UEFI होते हैं ना, उसमें तो सारा ऑटो पे होता है, तो सब कुछ इनेबल होगा, पूरा आप यूज़ करने को मिलेगा, लेकिन बहुत सारे में ऐसा होता है, तो ये आपको चेक करना है। बहुत सारे लैपटॉप ओनर के साथ भी होता है, लैपटॉप खरीद के लाते हैं, वो अपना काम करने लगते हैं क्योंकि उसमें तो ऑपरेटिंग सिस्टम भी इंस्टॉल होता है, उनका जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो डाल के वो करने लगते हैं, लेकिन उनको सही में नहीं पता होता कि उनका CPU कितना पावरफुल है और वो सही में उसे पूरा यूज़ कर पा रहे कि नहीं। जैसे मैंने कहा, अगर ये कोर है 2 ही एक्टिवेटेड है, 2 डीएक्टिवेटेड है, तो उसका कोई मतलब नहीं है, आप उस CPU का आधा परफॉर्मेंस ही एंजॉय कर रहे हो, ठीक है। और ये तो मैंने 4 और 2 की बात की, मान लो कि आपका 8 कोर वाला CPU या 10 कोर वाला CPU, उसमें से भी 2 ही है, तो आप कितना उसका परफॉर्मेंस मिस कर रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद जाओ फ्रीक्वेंसी सेक्शन पे। फ्रीक्वेंसी में भी ऐसा होता है, जो उसका मल्टीप्लायर है और बेस क्लॉक है, कई बार मेजोरिटी में ऑटो पे होती है, लेकिन कई बार बाय डिफॉल्ट कुछ बायोस के सेटिंग, पता नहीं ऐसा भी क्यों होता है, कंपनी ऐसा क्यों करती है या ऐसा क्यों बायोस डिजाइन किया जाता है, जहां पे कुछ ना कुछ अमाउंट में वो सेट कर दिया जाता है, मतलब मैन्युअली हो जाता है। तो जितनी उसकी मैक्सिमम क्लॉक है, जैसे कि 5 गीगाहर्ट्ज है, तो बेस फ्रीक्वेंसी और मल्टीप्लायर के कॉम्बिनेशन से ही आपको 5 गीगाहर्ट्ज पूरे मिलेंगे, ठीक है। तो उसमें से कुछ भी अगर कम होगा ना, ऑटो पे होगा तो पूरे 5 गीगाहर्ट्ज मिलेंगे, लेकिन अगर ऑटो पे नहीं है और वहां पे कोई आंकड़ा है तो हो सकता है कम फ्रीक्वेंसी पे वो चले आपका CPU, और ये भी यूजर को नहीं पता होता। इसलिए मैं कहता हूं कि जो मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर है ना, वो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने के बाद इंस्टॉल करने चाहिए और आपको प्रॉपर्ली देख लेना चाहिए, या मॉनिटरिंग में नहीं देखते हो तो बायोस में आके देख लेना चाहिए कि सारी चीज़ें सही सलामत है, मतलब जो हमें चाहिए जितना उस वहाँ पे परफॉर्मेंस है, जितनी फ्रीक्वेंसी वहाँ पे है। तो जैसे मैंने कहा, कई बार 2 गीगाहर्ट्ज पे चल रहा होता है और थ्रू आउट वो अपनी लाइफ तक 2 गीगाहर्ट्ज पे यूज़ करते हैं, पता नहीं क्यों, ठीक है। मतलब जितनी भी फ्रीक्वेंसी है, मैं यहाँ पे इतना ही कहना चाहता हूँ कि उतना उस प्रोसेसर का जितना भी परफॉर्मेंस है वो आपको मिलना चाहिए। अगर वहाँ पे जैसे मैंने कहा मल्टीप्लायर कम है या बेस फ्रीक्वेंसी कम है, तो ओवरऑल उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, मतलब कम स्पीड पे चलेगा, तो जितनी स्पीड है उस CPU की उतनी आप यूज़ नहीं कर पाओगे। जैसे मैंने कोर की बात की, कोर कम होगी तो भी ये होगा। तो ये सारी चीज़ें इसलिए मैं डिटेल में हर एक चीज़ बता रहा हूँ कि आपको चेक करनी है। बाद में फिर बहुत सारे लोग तो पता ही नहीं होता ऐसा, बहुत सारे लोग कई बार इग्नोरेंस में देखते नहीं हैं और यूज़ करते रहते हैं, तो इसका कोई मतलब नहीं है, समझने की कोशिश करो, ठीक है। उसके बाद हाइपर थ्रेडिंग, इंटेल साइड बात करें और AMD साइड बात करें तो SMT, मतलब SMT आपको शायद नहीं पता होगा, लेकिन इंटेल में जैसे हाइपर थ्रेडिंग होता है ना, AMD में SMT होता है, साइमल्टेनियस मल्टीटास्किंग, ठीक है। तो ये चीज़ इनेबल होनी चाहिए। बहुत बार मैंने जैसे कहा, बहुत सारे बायोस में बाय डिफ़ॉल्ट तो ऑटो पे होता है या इनेबल्ड होता है या ऑन होता है, लेकिन बहुत सारे बायोस में इसे बाय डिफ़ॉल्ट डिसेबल कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये आपको चेक करना पड़ेगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ 1000 तरीके के ना अलग अलग बायोस होते हैं, बायोस होता है, UEFI होता है, अलग अलग मदरबोर्ड मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनियाँ हैं, और एक ही कंपनी के अलग अलग मदरबोर्ड पर भी अलग अलग बायोस होते हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पर कोई प्रैक्टिकल डेमो करके नहीं दिखा रहा, क्योंकि मेरे पास जो बायोस है उसका मैं दिखाऊंगा तो फिर कोई एसूस वाला बोलेगा मेरे पास MSI का है, एसूस वाला बोलेगा
बोलेगा सर इसमें क्या करूँ, गीगाबाइट बोलेगा इसमें क्या करूँ, तो आपको खुद भी करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। तो हाइपर थ्रेडिंग या एसएमटी भी इनेबल डिसेबल्ड होता है। अगर इनेबल है या ऑटो पे है फिर भी ठीक है, लेकिन अगर वहाँ पे ऑफ है या डिसेबल है तो आपको उसे ऑन करना है, ताकि उसका मतलब जैसे मैंने कहा ना हाइपर थ्रेडिंग का भी आपको सपोर्ट मिल पाए। अगर किसी i7 पे अगर आप हाइपर थ्रेडिंग इनेबल डिसेबल कर देते हो तो वो i5 हो जाता है, ठीक है, i5 सीपीयू में और i7 में फिर वहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं रहता, ठीक है। तो ये आपको समझना पड़ेगा। ऐसे ही AMD में बात है कि SMT का वहाँ पे सपोर्ट है, मेजोरिटी सीपीयू में होता है, तो वहाँ पे आपको उसे यूज़ करना चाहिए। अब सपोर्ट मिला है तो क्यों यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। और ये इसे डिसेबल रखने का तो कोई मतलब मुझे मीनिंग भी नहीं समझ आता कि क्यों डिसेबल रखा जाता है। जब वहाँ पे वो चीज़ मिली हुई है तो यूज़ करो, उसके पैसे दिए हैं तो यूज़ करो, सिंपल सी बात है, ठीक है। उसके बाद आपको देखना है कि टर्बो कोर, जैसे मैंने टर्बो कोर वाला वीडियो बनाया था, समझाया था टर्बो कोर फ्रीक्वेंसी और ये सब क्या होता है, आपको पता होना चाहिए। उसके लिए वीडियो देख लेना, समझ में आ जाएगा। तो वो जो टर्बो क्लॉक है ना, उसको भी कई बार डिसेबल कर दिया जाता है, मतलब जो टर्बो मोड है उसको। तो क्या होगा, जैसे मैंने उसमें बताया था कि वो जो एक कोर है या दो कोर है उसकी फ्रीक्वेंसी अपने आप नहीं बढ़ेगी, उतने पे ही रहेगी अगर वो डिसेबल है। तो ये भी कई बार होता है कि बहुत सारे बायोस में ऐसा होता है, तो ये आपको चेक करना है। तो ये सारी चीज़ें जब चेक कर लोगे ना, ये तो सिर्फ सीपीयू के रिगार्डिंग बात की, अभी रैम की और उसकी भी बात करते हैं। तो सीपीयू में जैसे मैंने कहा नंबर ऑफ कोर्स, उसकी फ्रीक्वेंसी, फिर हाइपर थ्रेडिंग, एसएमटी, ये भी सब देख लेना। उसके बाद ये टर्बो कोर, ये भी बाय डिफॉल्ट डिसेबल्ड होता है। तो ये सारी चीज़ें आप प्रॉपर चेक करोगे तभी उस सीपीयू का पूरा परफॉर्मेंस आपको एंजॉय करने को मिलेगा। और अगर आप ओवरक्लॉकिंग करना चाहते हो तो जैसे मैंने कहा वो जो बेस फ्रीक्वेंसी है और मल्टीप्लायर है उसको आप बढ़ा के और उसके जो वोल्टेजेस होते हैं उसको भी थोड़ा सा ट्विक करके आप मैन्युअली कर सकते हो। अब इसमें मैंने जैसे बताया कि मैं इतना बिलीव नहीं करता इस चीज़ में, लेकिन समझाना बनता है, तो मैं फ्यूचर में वीडियो बना के आपको समझाऊंगा जिसको प्रॉपरली करना है, ठीक है। जिसको नहीं करना है, जो मेरे जैसे हैं, उस तो दूर रहो इससे, लेकिन करना चाहो तो कर सकते हैं, फ्यूचर में बात करेंगे। तो ये तो सीपीयू की बात हो गई। अब बात करते हैं रैम के रिगार्डिंग। सीपीयू का खत्म हो जाए उसके बाद आपको आना है रैम के सेक्शन में। अब रैम में भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे मैंने कहा आपको चेक करनी पड़ेगी, जैसे हमने सीपीयू में किया। सबसे पहले आप चेक करो, जैसे मैंने बिगिनिंग में कहा कि प्रॉपर जितने भी मॉड्यूल, जितनी रैम आपने लगा रखी है ना, वो डिटेक्ट हो रही है। मैंने जैसे कहा मेरे साथ ये हो चुका है। मैंने 16 गीगाबाइट की किट लगाई थी, तो पहले जब लगाई थी तब तो वो डिटेक्ट हो रही थी 16 गीगाबाइट, मैंने देख भी लिया था ये सारी चीज़ें। लेकिन फिर बाद में चलते चलते, मतलब ये दोनों चीज़ें समझ लेना कि बाद में भी ऐसा हो सकता है और बिगिनिंग में भी ऐसा हो सकता है। तो बाद में 1 साल या 1.5 साल बाद, मतलब जब काम करते करते एक दिन मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे मतलब कंप्यूटर थोड़ा स्लो लग रहा है और रैम कम पड़ रही है, ठीक है। तो फिर मैंने जाके देखा टास्क मैनेजर में, तो वहाँ पे 8 GB की ही रैम डिटेक्ट हो रही थी। तो मैंने सोचा यार ख़राब हो गई क्या, मतलब एक स्लॉट ख़राब हो गया। तो फिर सिस्टम को मैंने रिस्टार्ट किया, बायोस में गया तो बायोस में भी 8 GB ही डिटेक्ट हो रही थी। तो इसका मतलब ये था कि दूसरा जो स्लॉट था ना, दूसरा जो मॉड्यूल, वो वहाँ पर इंसर्टेड था। मैंने प्रॉपरली किया था, पहले वो डिटेक्ट भी हुई थी, लेकिन पता नहीं क्यों फिर बाद में वो 8 GB दिखा रहा था। तो फिर मैंने दोनों को निकाला और दोनों को सही से वो मेमोरी चैनल्स के अकॉर्डिंगली इंसर्ट किया, तो वो 16 गीगाबाइट फिर से वहाँ पे डिटेक्ट हुई। दोनों चल रहे थे, खराब नहीं हुई थी। लेकिन जैसे ही ऐसा कुछ होता है तो हम हड़बड़ा जाते हैं कि यार खराब हो गई क्या, या कुछ इश्यू हो गया क्या, ठीक है। तो फिर वो हो गया। तो मतलब इन शॉर्ट यही कहना चाहता हूँ कि वो जो मॉड्यूल है ना, उसको प्रॉपरली इंसर्ट करना पड़ता है, थोड़ा सा फोर्स लगाना पड़ता है, बहुत ज़्यादा भी मत लगा देना कि वो टूट जाए, लेकिन प्रॉपरली इंसर्ट करना पड़ता है। और हर एक मॉड्यूल को, जितनी भी आपने पूरी किट खरीदी है, एक है तब तो कोई इशू नहीं आएगा, जैसे मैंने कहा एक होगा ना और वो डिटेक्ट नहीं हो रहा है तो कंप्यूटर चालू ही नहीं होगा। लेकिन जब ये मल्टीपल होते हैं ना, तब ये सारे प्रॉब्लम हमें देखने पड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद जाओ आप फ्रीक्वेंसी सेक्शन में। जैसे मैंने अभी सीपीयू का बोला ना, सीपीयू की फ्रीक्वेंसी कई बार कम होती है, ऐसा रैम में भी होता है। और ये तो मैं बिल्कुल रियल लाइफ अपनी ही बात बता रहा हूँ कि मेरे पास 2133 मेगाहर्ट्ज़ की मतलब पूरी एक किट परचेज करके लाया था, इसी 16 गीगाबाइट DDR3 की बात कर रहा हूँ। लेकिन जैसे ही मैंने मदरबोर्ड पे लगाया ना, वो अपने आप 1333 पे चलाता है। मेजोरिटी मदरबोर्ड पे ऐसा होता है कि उनकी जो उस पर्टिकुलर सीपीयू की जो एक डिफॉल्ट फ्रीक्वेंसी होती है ना, वो उस फ्रीक्वेंसी पे उस रैम को चलाता है। तो आपकी रैम चाहे कितनी हाई फ्रीक्वेंसी हो, 4000 मेगाहर्ट्ज़ की भी क्यों ना हो या 4266 की भी क्यों ना हो, लेकिन उस पर्टिकुलर सीपीयू की जो डिफ़ॉल्ट है वो 2400 मेगाहर्ट्ज़ है या 2666 मेगाहर्ट्ज़ है ना, तो वो उस पे ला देगा। बाय डिफ़ॉल्ट यही होता है, ठीक है। तो आपको देखना पड़ेगा, आपको मैन्युअली जाके वहाँ पे फ्रीक्वेंसी है वो मैक्सिमम करनी पड़ेगी, या XMP प्रोफाइल अब मेजोरिटी में होता ही है। XMP के 2-3 अलग अलग वर्जन भी होते हैं, तो सबसे पहला ही चूज़ कर लो, आपको सही से प्रॉपर रैम का सपोर्ट मिल जाएगा। प्लस आपको चेक करना है चैनल्स का, ठीक है। फ्रीक्वेंसी की बात होगी, फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम यूज़ करनी चाहिए। जब आपने पैसे दिए हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि यूज़ करनी चाहिए। फिर उसको अंडर क्लॉक करने का क्या मतलब है, जब इतनी हाई फ्रीक्वेंसी वाली रैम खरीदी है तो फिर उतनी फ्रीक्वेंसी पे यूज़ करो ताकि पूरा परफॉर्मेंस मिले। ये सब की बात है, CPU, GPU, रैम, SSD सारी बेस्ट फ्रीक्वेंसी पे मैक्सिमम स्पीड पे चलेगी तो पूरे कंप्यूटर का परफॉर्मेंस बढ़ेगा। अगर वहाँ पे रैम ज़्यादा सपोर्ट करती है, फिर भी आपने जैसे मैंने कहा आपको थोड़ी नॉलेज नहीं है या थोड़ा मतलब आलस में या इग्नोरेंट हो आप, तो आप नहीं देखते हो और बेफालतू में उस कंप्यूटर को कम यूज़ कर रहे हो या उस रैम को कम यूज़ कर रहे हो, और रैम की फ्रीक्वेंसी कहीं ना कहीं डाउन होगी तो ओवरऑल सिस्टम का परफॉर्मेंस भी डाउन होगा। जितनी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी उतना ही
सिस्टम का परफॉर्मेंस बढ़ेगा। ठीक है, तो जितनी फ्रीक्वेंसी की रैम है वहाँ पे बढ़ा दो। उसके बाद बात करते हैं चैनल की। अब कई बार क्या होता है ना, पुराने जो बायोस होते हैं, मतलब बायोस जो था उसमें ये चैनल्स डिटेक्ट नहीं होते हैं। मतलब जैसे भी आपने लगा रखी होगी रैम तो वहाँ पे टोटल अमाउंट दिखाई देगी, लेकिन ये नहीं डिटेक्ट होगा कि वो प्रॉपरली चैनल्स में, मतलब वो जितने भी मेमोरी चैनल का कॉन्फ़िगरेशन अवेलेबल है वो वहाँ पे मिल रहा है कि नहीं। तो जैसे आपने एक पूरी किट खरीदी, ठीक है, 4 स्टिक खरीदी है या 2 स्टिक खरीदी है, और वहाँ पे आपने प्रॉपरली एक को छोड़ के दूसरे में ड्यूअल चैनल, जैसे मैंने कहा लगाने के लिए, जैसे पहले वाले पे लगाया और तीसरे वाले पे लगाया, या दूसरे पे चौथे पे लगाओगे ना, और पहले और तीसरे पे ही लगाना चाहिए, लेकिन दूसरे और चौथे पे लगाओगे, मतलब एक को छोड़ के एक को लगाओगे ना, तब भी ड्यूअल चैनल का प्रॉपर आपको सपोर्ट मिलेगा। अगर आपने पहले और दूसरे में लगा दिया है तो ड्यूअल चैनल वहाँ पे नहीं हुई, वो सिंगल चैनल में ही चलेगी। भले वहाँ पे 2 स्टिक लगाई है लेकिन वो सिंगल चैनल में चलेगी। ठीक है, तो अगर ऐसा किया होगा ना, तो जैसे मैंने कहा पुराना बायोस होगा उसमें तो कुछ भी नहीं, मतलब कुछ कैसे भी लगाओगे वो टोटल अमाउंट दिखा देगा, लेकिन वो चैनल का वहाँ पे सपोर्ट नहीं दिखाएगा। लेकिन आजकल के जो मॉडर्न UEFI होते हैं ना, वहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ आता है कि वहाँ पे कितनी चैनल में कनेक्टेड है, और ये चीज़ तो कंप्यूटर चालू होने के बाद भी आप चेक कर सकते हो कि वहाँ पे आपको ड्यूअल चैनल का सपोर्ट मिल रहा है कि नहीं। जैसे मैंने कहा CPU Z में देखोगे तो वो बता देगा, और अगर आपने नहीं लगाई होगी तो वहाँ पे वो सिंगल चैनल ही शो करेगा। इसका मतलब है कि आपने प्रॉपरली लगाई नहीं है। तो ये भी देख लेना। फ्रीक्वेंसी की बात हो गई, चैनल की बात हो गई। उसके बाद XMP, जैसे मैंने कहा XMP प्रोफाइल है वो, उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा, थोड़ा सा डिटेल चीज़ है, लेकिन वहाँ पे अगर है उसका सपोर्ट है ना मदरबोर्ड में भी और आपकी रैम में भी, तो आपको उसे डेफिनेटली इनेबल करना चाहिए, ताकि वो जो रैम है वो अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस पे चले, बेस्ट फ्रीक्वेंसी, बेस्ट टाइमिंग, वो सब अपने आप ही एडजस्ट कर लेगा। ठीक है, तो आप इनेबल करके एक बार रिस्टार्ट करोगे ना तो वो सारी चीज़ें सही से हो जाएगी। हाँ, उसके बाद है कि टाइमिंग, रैम के जो टाइमिंग होते हैं ना वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं रैम के परफॉर्मेंस में। अगर रैम के टाइमिंग सही नहीं होंगे तो हो सकता है कि सिस्टम में मतलब वो स्टेबिलिटी के इश्यूज आए, सिस्टम बंद हो जाए, रिस्टार्ट हो जाए, ब्लू स्क्रीन के इशू आए। ठीक है, तो रैम के टाइमिंग भी प्रॉपरली आपको चेक कर लेने हैं। अब ये जहाँ तक टाइमिंग की बात है तो ये एक तरीके की लेटेंसीज होती है जिसको हमें कम, मतलब ये एक जनरल रूल ऑफ थंब है कि कम से कम हो तो ज़्यादा अच्छी बात है। लेकिन कई बार क्या होता है ना कि जैसे मैंने कहा फ्रीक्वेंसी बढ़ने के साथ साथ ये चीज़ें भी बढ़ जाती है। मतलब इसको हम मैन्युअली ये कंट्रोल नहीं कर सकते कि फ्रीक्वेंसी को मैक्सिमम रखते हैं और टाइमिंग को सबसे कम रखते हैं, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी उसकी जो लेटेंसी है वो भी बढ़ेगी। तो ये सारी चीज़ें भी आपको देख लेनी है, एक बार चेक कर लेना प्रॉपरली कि सही फ्रीक्वेंसी पे है, सही टाइमिंग पे है, लेटेंसी भी सही है, वरना वहाँ पे फिर इशू हो सकते हैं और ओवरऑल जो रैम का परफॉर्मेंस है ना वो आपको नहीं मिलेगा। जैसे आपने सोच लिया कि मैंने तो फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम कर दी है, लेकिन वहाँ पे लेटेंसी ज़्यादा होगी तो भी उसका कोई मतलब नहीं है, मतलब आपको ओवरऑल जो परफॉर्मेंस चाहिए वो नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ें मैं पहले भी बोल चुका हूँ, रैम को परचेज करते वक्त और रैम को जब हम इंस्टॉल करते हैं, मदरबोर्ड पे लगाते हैं और सिस्टम जब हमारा वर्क करता है ना, तब भी ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और इसलिए मैं अगेन एंड अगेन कहता रहता हूँ कि जो मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर होते हैं ना बहुत इंपॉर्टेंट है। टास्क मैनेजर में जाके आप देखिए रिसोर्स मॉनिटर होता है, एडिशनल भी ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं, जैसे मैंने कहा CPU Z, फिर वो PC वाला मैंने दिखाया था। तो ये तो विंडोज़ जब स्टार्ट हो जाए उसके बाद की बात है, लेकिन बायोस के लेवल पे भी ये सब चेक कर लोगे ना। और जैसे मैंने कहा एक ही बार करना होता है, उसके बाद रोज़ रोज़ नहीं करना होता। तो एक बार प्रॉपरली कर लिया और उसके बाद कंप्यूटर चलाओगे तो आपको उस कंप्यूटर का पूरा परफॉर्मेंस मिलेगा। अगर ये चीज़ें अगर आप इग्नोर करते हो ना तो हो सकता है बाद में आपको इश्यू आए और बाद में फिर मतलब आपको परेशानी हो या कंप्यूटर का पूरा परफॉर्मेंस ना मिले, रिस्टार्ट हो जाए, ब्लू स्क्रीन के इशू आए, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। ठीक है, अब उसके बाद बात करते हैं हार्ड ड्राइव सेक्शन की या SSD सेक्शन की, जो स्टोरेज डिपार्टमेंट होता है। ठीक है, ओके, तो रैम का जैसे ही कंप्लीट हो जाए ना, आपको आना है बूट डिवाइस की प्रायोरिटी पे। अब ये बूट डिवाइस की प्रायोरिटी पे मैंने डेडिकेटेड वीडियो एक बना रखा है, जाके आपको देखना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा बता देता हूँ कि बूट डिवाइस की जो प्रायोरिटी है ना वो भी प्रॉपर होनी चाहिए। अगर बहुत बार क्या होता है बूट डिवाइस की प्रायोरिटी प्रॉपर नहीं सेट की होती ना, तो बूट डिवाइस हमने कनेक्ट भी कर रखा होता है, उस पर ऑपरेटिंग सिस्टम भी इंस्टॉल होता है, तो भी सिस्टम बूट नहीं होता, मतलब सिस्टम स्टार्ट नहीं होता है, बार बार एरर मैसेज आते हैं। तो ये आपको बायोस में जाके प्रॉपरली चेक करना पड़ेगा कि आपकी जो बूट डिवाइस की प्रायोरिटी है वो प्रॉपर है, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है बायोस में 8-10 ऑप्शन होते हैं कि आप अलग अलग जगह से सिस्टम को बूट कर सकते हो, लेकिन वो सारे के सारे डिसेबल्ड होंगे ना, तो आपने हार्ड ड्राइव लगा भी रखी होगी तब भी मतलब वो डिसेबल्ड है। तो आप इन अ वे कंप्यूटर को ये ऑर्डर देते हो या कंप्यूटर को मतलब उसमें ये प्रोग्रामिंग ऐसी की गई है कि कहीं से भी बूट नहीं करना, क्योंकि सारे के सारे डिसेबल हैं। तो अगर पहली प्रायोरिटी पर आपकी जो SSD है या हार्ड ड्राइव है या जो भी बूट डिवाइस है वो नहीं होगा तो कंप्यूटर आपका बूट नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोग इसको इग्नोर करते हैं क्योंकि बहुत छोटी सी चीज़ है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर प्रॉपर बूट डिवाइस की प्रायोरिटी नहीं होगी, जैसे मैंने कहा आपका जो बूट डिवाइस है जिसमें से आपको रेगुलरली बूट करना है, जैसे कि हमारी SSD, लेकिन उससे पहले आपने कोई पेन ड्राइव कनेक्ट कर रखी है और उसको पहले नंबर पे रखा है जिसमें सेटअप है उसका, तो हर बार वो वहाँ से सेटअप स्टार्ट कर देगा, जो ऑपरेटिंग सिस्टम का सेटअप होता है ना वो। तो ये चीज़ें देखनी पड़ेगी। पहली प्रायोरिटी पे ऑलवेज हमारी जो बूट ड्राइव होती है ना, जिस पे हमने ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया होता है, चाहे वो हार्ड ड्राइव हो और SSD ही होनी चाहिए, तो उसको आपको रखना है ताकि हर बार उसमें से ही ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल हो। बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, जब बिल्कुल नया, जैसे मैंने कहा फ्रेश इंस्टॉलेशन की
बात आती है तो पेन ड्राइव वहाँ पे लगा के उसको पहली प्रायोरिटी पे कर देते हैं, क्योंकि उनको उसमें से ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना होता है उस ड्राइव पे। लेकिन ये एक ही बार करना है हमें, ये बार बार नहीं करना। तो आप उसको पहली प्रायोरिटी पे सेट मत करो, पहली प्रायोरिटी पे उस एसएसडी को ही रहने दो। और एक बार, जैसे मैंने कहा, सिर्फ एक ही बार आपको बूट डिवाइस सिलेक्ट करना है ना, तो आप बूट मेनू में भी जाके भी जैसे F11 प्रेस करोगे ना, तो आपके सामने पूरा लिस्ट आ जाएगा कि किस में से करना है। मतलब ये जब कंप्यूटर स्टार्ट होगा ना और बायोस का प्रॉम्प्ट आएगा, डिलीट दबाओगे तो बायोस में जा सकते हो, और उसी वक्त अगर आप F11 दबाओगे ना तो आपके सामने पूरा लिस्ट खुल जाएगा कि अब बताओ किस में से बूट करना है। तो एक बार वो पेन ड्राइव सिलेक्ट कर लो तो उसमें से बूट हो जाएगा, और उसके बाद तो हर बार उसको एसएसडी में से ही बूट करना है। तो ये जैसे मैंने कहा, बहुत बार क्या होता है, बहुत सारे लोग इमेच्योरिटी में सबसे पहले उसे सेट कर देते हैं उस पेन ड्राइव को, और उसके बाद दूसरी पे वो एसएसडी हार्ड ड्राइव होती है। अब जैसे एक बार आपने कर दिया, आपका काम हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल हो गई, लेकिन दूसरी बार भी फिर वहीं से सेटअप स्टार्ट हो जाएगा। अब यूज़र को, मतलब जो समझदार है उसको समझ में आ जाता है, लेकिन जो एक नॉर्मल यूज़र होता है जिसको कुछ नहीं पता, उसको तो समझ नहीं आता कि ये हो क्यों रहा है, बार बार क्यों स्टार्ट हो रहा है। अब मैं कैसे अपना मतलब नॉर्मल जो विंडोज़ है कैसे लोड करूँ, कैसे मुझे डेस्कटॉप मिलेगा। और कई बार वो फिर इधर उधर भागता है, गलत लोगों के पास चला जाता है, ऐसा होता है। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन मैं हर एक चीज़ इसलिए समझा रहा हूँ ताकि ये वंस एंड फॉर ऑल एक ही फाइनल वीडियो है, बार बार नहीं बनाऊंगा, समझा देता हूँ सारी चीज़ें। अच्छा लगे तो अच्छी बात है, ना अच्छा लगे तो भी अच्छी बात है, ठीक है। अब उसके बाद आपको जाना है, जो ड्राइव आपने लगा रखी है ना, उसके प्रोटोकॉल सेक्शन में। अगर SATA ड्राइव है या M.2 है, SSD की बात करूँ, ये बात मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों को मतलब या तो उन्होंने वो वीडियो नहीं देखा होता या इसके बारे में कुछ नहीं पता होता। तो जैसे बाय डिफ़ॉल्ट मैंने कहा, बहुत सारे बायोस में UEFI में ID मोड सिलेक्टेड होता है या AHCI सिलेक्टेड होता है। अगर SATA ड्राइव है, SATA SSD और AHCI तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन M.2 होने के बाद भी वहाँ पे AHCI या IDE सिलेक्टेड होता है, ठीक है। तो ये आपको खास चेक करना है, जो भी आपने ड्राइव लगाई है ना, उसका प्रॉपर प्रोटोकॉल यहाँ पे ही, इस पर्टिकुलर स्टेज पे ही ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करो ना, उससे पहले सिलेक्ट करना होता है। अगर जैसे मान लो कि IDE है, ठीक है, जैसे मैं SATA ड्राइव की बात करूँ, आपने SATA SSD लगाई है, वहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हार्ड ड्राइव के लिए जो IDE होता है ना, वो सिलेक्टेड है। उसके बाद आपने ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर दिया तो हो जाएगा, वो हार्ड ड्राइव चले, मतलब SSD है, वो IDE मोड में भी चलेगी, उसका परफॉर्मेंस कम मिलेगा लेकिन चलेगी, उस पर ऑपरेटिंग सिस्टम भी इंस्टॉल हो जाएगा। और रेगुलरली तो शायद आपको पता भी नहीं चलेगा, आप काम करोगे उस SSD पे तो कुछ नहीं पता चलेगा, आपका काम भी चलता रहेगा, लेकिन उस SSD का पूरा परफॉर्मेंस आप एंजॉय नहीं कर रहे हो। सेम गोज टू M.2 NVMe, ठीक है, M.2 NVMe के साथ भी यही होता है। लेकिन बाद में फिर अगर आपको पता चलता है कि अब मैंने प्रॉपर प्रोटोकॉल, मतलब ये बाद में वीडियो देख लिया और समझ में आ गया कि अरे ये तो गलती हो गई, हमारे यहाँ तो सिलेक्ट नहीं किया था हमने, फिर बायोस में जाके अगर वो चेंज करता है ना, तो उसके बाद फिर विंडोज़ लोड नहीं होता, ब्लू स्क्रीन के इशू आने लगते हैं। अब जैसे मैंने कहा, इसके भी कुछ वो रजिस्ट्री हैक हैं जो कि बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन ये कई बार अप्लाई होते हैं, कई बार नहीं होते, ठीक है। अगर ये प्रॉपर सॉल्यूशन होता ना तो मैं आज से 3 साल पहले ही आपको दे चुका होता। प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं है, और इसलिए मैं कहता हूँ कि पहले प्रोटोकॉल सिलेक्ट करो और उसके बाद फ्रेश इंस्टॉलेशन करो। बहुत सारे लोग क्या होता है, जैसे मैंने कहा, पता नहीं होता तो इंस्टॉलेशन कर दिया, उसके बाद पता चलता है तो वो प्रोटोकॉल चेंज करते हैं तो फिर बूट होगा नहीं, फिर वापस से AHCI करेंगे, ठीक है, या IDE करेंगे, फिर बूट करेंगे, फिर जाके रजिस्ट्री में ट्विक करेंगे किसी का वीडियो देख के। लेकिन वो भी कई बार काम करता है, कई बार नहीं करता, और उस पूरी ड्राइव का परफॉर्मेंस एंजॉय करने को नहीं मिलता है। कई बार ऑपरेटिंग सिस्टम पूरा क्रैश हो जाता है, बूटिंग होता ही नहीं है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ, ये सारी झंझटों में मत पड़ो, पहले ये सारी चीज़ें कर लो और उसके बाद आगे सही से चलोगे तो कोई इशू नहीं आएगा, ठीक है। तो प्रॉपर प्रोटोकॉल सिलेक्ट करो। अगर आपने सिस्टम में हार्ड ड्राइव लगाई है तो वहाँ पे IDE सिलेक्टेड होना चाहिए। अगर SATA SSD लगाई है, चाहे SATA 2 है, SATA 3 है, तो वहाँ पे AHCI होना चाहिए। और अगर उससे भी लेटेस्ट, जैसे कि ये M.2 है, वो लगाई है, M.2 SATA है, तो भी AHCI होना चाहिए। लेकिन अगर आपने PCI Express SSD लगाई है या M.2 NVMe लगाई है या U.2 लगाई है, तो वहाँ पे NVMe प्रोटोकॉल का सपोर्ट होना चाहिए बायोस में भी, और उसे सिलेक्ट करना है। या वहाँ पे कई बार PCIe होगा, बहुत सारे बायोस में भी नहीं, कन्फ्यूज़न है। बहुत सारे लोग, पता नहीं, ये लोग ही कन्फ्यूज़न क्रिएट करते हैं, क्योंकि PCIe अगर सिलेक्ट करते हो ना तो हो सकता है वो AHCI पे चले। तो ये सारी चीज़ें देख लेना, बहुत सारी यहाँ पे ना, मतलब इस पर्टिकुलर चीज़ पे ही बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं। तो मैं यहाँ पे ओवरऑल आपको समझा रहा हूँ कि प्रॉपर आपकी ड्राइव का जो प्रोटोकॉल है ना, वो सिलेक्ट करो, और उसके बाद एक विंडोज़ का आपको USB बनाना पड़ेगा। अब ये हो सकता है आपको इसके लिए किसी और दोस्त के पास जाना पड़े, क्योंकि आपका कंप्यूटर तो चालू ही नहीं है, ठीक है ना, उसमें तो कुछ है ही नहीं। तो किसी और दोस्त के पास से बना के लाओ, या पहले से ही बना के रखो, या जहाँ से खरीद के लाए हो वहाँ से वो लोग CD DVD देते हैं। या मतलब मैं तो नहीं रेकमेंड करूँगा आपको, लेकिन जैसे आपने खुद ही बनाया है तो फिर ये आप खुद ही करना पड़ेगा ना। तो किसी दोस्त के पास जाओ, USB बूटेबल बनाओ, जो भी आपको ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए उसके हिसाब से। उसके बाद प्रॉपरली ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करो उस ड्राइव पे, और जैसे मैंने कहा, उसकी प्रायोरिटी आपको पहले रखनी है।
अगर ऑपरेटिंग सिस्टम सही से इंस्टॉल हो जाता है, और हो ही जाएगा, जैसे मैंने कहा अगर बीच में ये ड्राइव कई बार डिटेक्ट नहीं होती है, मैंने कहा वीडियो बनाया था वो भी देख लेना, तो वो सारी चीज़ें करोगे उसके बाद ड्राइव डिटेक्ट हो जाएगी, उस पर ऑपरेटिंग सिस्टम प्रॉपरली इंस्टॉल करो, उसके बाद भी प्रॉपर ड्राइवर इंस्टॉल करो। बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती करते हैं, मतलब जैसे मैंने कहा ना हड़बड़ी में सीधा वो गेमिंग की तरफ चले जाते हैं या सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर देते हैं। नहीं, वो सारी बाद की बातें हैं। पहले प्रॉपर हर एक डिवाइस, जितने भी डिवाइस कनेक्ट किए है ना, जैसे मैंने कहा बायोस में जाके आपको चेक करना है, वो तो नेटिव डिवाइस की बात की थी, तो जैसे वहाँ पे साउंड कार्ड होगा, आपने यूएसबी साउंड कार्ड लगा रखा है, तो वो बायोस में डिटेक्ट नहीं होगा, वो अब विंडोज़ में डिटेक्ट होगा, वो भी अगर आप प्रॉपर ड्राइवर इंस्टॉल करोगे तो। कई बार विंडोज़ क्या करता है ना कि बाय डिफॉल्ट कुछ ड्राइवर इंस्टॉल कर देता है। मैं अपनी बात करता हूँ, मेरे पास 5.1 का 6 चैनल वाला साउंड कार्ड है, बहुत ही बड़ा जाइगेंटिक साउंड कार्ड है, दिखाऊंगा कभी किसी वीडियो में। लेकिन विंडोज़ 10 जब मैं इंस्टॉल करता हूँ ना, तो उसका एक बेसिक ड्राइवर वो इंस्टॉल कर देता है और 2 चैनल का वहाँ पे सपोर्ट दे देता है, तो पूरी की पूरी 6 चैनल यूज़ करने को नहीं मिलती। एक स्टीरियो साउंड कार्ड की तरह उसे वो रिकग्नाइज भी कर लेता है, उस पर साउंड भी आ जाता है। बहुत सारे लोगों के साथ ये होता है, जैसे रियल टेक का साउंड कार्ड है ना, तो वो विंडोज़ अपना डिफॉल्ट ड्राइवर इंस्टॉल कर देता है, लेकिन नहीं, आपको उसके प्रॉपर ड्राइवर उसकी साइट पे जाके, या जैसे मैंने ड्राइवर बूस्टर का बोला था, और ड्राइवर बूस्टर भी जैसे मैंने कहा ना, सारे ड्राइवर वो फाइंड आउट नहीं करेगा, ठीक है, गलत ड्राइवर नहीं करेगा, इसलिए मैंने आपको रेकमेंड किया था। लेकिन बहुत सारे, जैसे मैंने ड्राइवर पैक सॉल्यूशन ये सब इसके बारे में बता रखा है, तो वो गलत ड्राइवर भी इंस्टॉल कर देते हैं। तो आपको ये, मैं तो आपको यही रेकमेंड करूंगा कि मैन्युअली हर एक जो भी डिवाइस, जितने भी है, तो साउंड कार्ड की बात कर रहा हूँ, लेकिन जितने भी डिवाइस हैं उनकी साइट पे जाओ, उनका प्रॉपर ड्राइवर, सबसे लेटेस्ट ड्राइवर इंस्टॉल करो अपने मतलब उसमें, और वो हर एक के साथ ऐसा करो, सिर्फ साउंड कार्ड की बात नहीं है। तो जैसे मैंने कहा साउंड कार्ड में सिर्फ स्टीरियो में चलेगा, आपको लगेगा साउंड मिल गया ना, तो सिर्फ साउंड ही चाहिए होता है, तो इतना बड़ा क्यों लेंगे हम, ठीक है, इतना बड़ा जाइगेंटिक साउंड कार्ड लिया है तो प्रॉपर उसकी चैनल है, जो भी उसकी फ्रीक्वेंसी है, सब हमें उसे यूज़ करना है, उसका मैक्सिमम परफॉर्मेंस एंजॉय करना है। अब 2 चैनल पे चल रहा है, तो बहुत बार यूज़र को क्या होता है, स्पीकर में साउंड आ जाता है, काम खत्म, लेकिन ऐसा नहीं होता, ठीक है। वो सारी चीज़ें चेक करो, तो हर एक साइड पे जाओ, जितने भी टूल आपने अंदर लगा रखे हैं ना, जितने भी कंपोनेंट, ग्राफिक्स कार्ड, साउंड कार्ड, कोई एड ऑन कार्ड, कोई कैप्चर कार्ड, कोई टीवी ट्यूनर कार्ड, या उसके अलावा भी जो भी लगा रखा है, मैं यहाँ पे सारे मेंशन नहीं करूँगा, हर एक की साइट पे जाके मैन्युअली उसका सबसे लेटेस्ट जो ड्राइवर है वो डाउनलोड करो और उसको इंस्टॉल करो। और अगर ऐसा कोई थर्ड पार्टी टूल आप यूज़ करते हो ना, जैसे मैंने कहा ड्राइवर बूस्टर या दूसरा भी कोई, तो आप उसकी एश्योरिटी रखो कि वो सही है। जैसे मैंने ड्राइवर बूस्टर का बोला, वो उसे ड्राइवर नहीं मिलेगा तो नहीं इंस्टॉल करेगा, लेकिन कोई गलत नहीं करेगा। लेकिन ये जो ड्राइवर पैक सॉल्यूशन है, उसमें बहुत सारे ब्लोटवेयर, बहुत सारे एंटीवायरस, बहुत कुछ होता है, और गलत ड्राइवर इंस्टॉल कर देता है, तो उसको तो यूज़ करो ही मत, ठीक है। अब इतना सब कुछ कर लोगे ना, ये पूरी सारी चीज़, हर एक चीज़ आपने कर ली, उसके बाद बात आती है बायोस के अपडेशन की। अगर बायोस अपडेट हो, मतलब ये सारी चीज़ें, जैसे मैंने कहा बायोस अपडेट आप बिल्कुल पहले नहीं कर सकते, क्योंकि उसके लिए आपको विंडोज़ चाहिए। विंडोज़ इंस्टॉल होने के बाद उसकी साइट पे जाओगे, देखोगे कि कोई बायोस अपडेट है नहीं, तो बायोस अपडेट पे भी मैंने बना रखा है वीडियो, जाके देख लेना। जितने भी वीडियो बता रहा हूँ ना, सबकी लिंक आपको मिल जाएगी। वीडियो बहुत लंबा है और बहुत डिटेल में सारी चीज़ बताना चाहता हूँ, तो उस मतलब वो भी प्रॉपरली कर लो। और ये चीज़ अभी कर सकते हैं हम, बिल्कुल पहले नहीं कर सकते। जैसे मैंने कहा विंडोज़ इंस्टॉल हो जाए, उसकी साइट पर जाओ, उसका सबसे लेटेस्ट ड्राइवर देखो, सॉरी लेटेस्ट बायोस देखो, उसे पेन ड्राइव में लो, और उसकी जो आगे की जो पूरी प्रोसीजर है वीडियो देख लेना, समझ में आ जाएगा। बायोस अपडेट हो जाए कंप्लीटली, आपका सिस्टम रनिंग है, फिर उसके बाद ये सारे मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर डाल के सारी चीज़ें चेक कर लो कि जो मैंने जैसे बताया, फ्रीक्वेंसी, रैम की फ्रीक्वेंसी, सीपीयू की फ्रीक्वेंसी, रैम की चैनल, उसके बाद बायोस का वर्जन, उसके बाद सारी हार्ड ड्राइव, सारी एसएसडी, सब कुछ चेक कर लो। उसका मतलब सॉफ्टवेयर लेटेस्ट है, सारे के सारे ड्राइवर मतलब इंस्टॉल्ड है और लेटेस्ट है, सब कुछ एश्योरिटी हो जाए ना, उसके बाद आपके जो सॉफ्टवेयर है ना, जो भी गेम के, वीडियो एडिटिंग के, वो सब इंस्टॉल करो, उसके बाद आपका काम शुरू करो। अब ये वीडियो बहुत लंबा इसलिए हो गया क्योंकि मुझे हर एक चीज़ आपको समझानी थी। अगर ये चीज़ें प्रॉपरली ना की जाए ना, तो फिर बाद में परेशान होंगे। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी कर लो, ताकि बाद में मजा आए, काम करने में कोई दिक्कत ना आए और आपका काम ना खराब हो जाए, ठीक है। वरना ये सारी चीज़ें इस लेवल पे नहीं करोगे ना, तो जैसे मैंने कहा आगे चल के भी 1 महीने बाद, 2 महीने बाद, 3 महीने बाद, 1 साल बाद, कभी ना कभी तो करना ही है, तो फिर अभी से ही कर लो। ये बहुत सारे लोग इससे छूट क्यों जाते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं होता, ये सारी चीज़ें कोई समझाता नहीं है। लेकिन मैंने वीडियो बनाया, मैंने आपको समझाया कि हर एक चीज़ देख लो, ताकि बाद में आपको कोई दिक्कत ना आए। आई होप ये वीडियो आपको काम आया होगा, पसंद आया होगा। लेकिन फिर भी कोई क्वेश्चन है, कुछ नहीं समझ में आया है, तो पूछिए, आई विल डेफिनेटली आंसर यू। थैंक यू सो मच।